Good morning, student. We are discussing content of whole syllabus in short, and we discuss today content of unit number 5. This unit number 5 is related to knowledge management, knowledge creation, virtual organization, learning organization, strategic human resource management, and international human resource management with special some key issues. So we'll discuss the content of this whole unit number 5 in module number 12, human resources and knowledge era. Human resources and knowledge era. Student, this is knowledge era which is going on. You can see there are more than 1 lakh video per hour uploaded on YouTube. Out of that, some video is related to knowledge, some video is not. Okay, some video is not. Social media is there. But knowledge is increasing, I am saying. Knowledge is increasing. So process of knowledge development, you can see. From knowledge, you can check the reality. And from reality, you can observe. And again, develop your knowledge. From knowledge, reality. And from reality, observation. And from observation, you can develop your knowledge. So this process of knowledge development is continue going on. This process of knowledge development is continue going on in your mind. Aap kuch baat observation karte hai aur sikhte hai aur phir testing karte hai aur observation karte hai aur sikhte hai. Knowledge, then testing, reality, then observing, and then again you are developing knowledge. So knowledge, process of knowledge development is the one major part. Knowledge creation. Knowledge create kaise hota hai? Knowledge bhi create hota hai. Kaise hota hai? Aapko pata hai? Thoda socha hai aapne? You thought anything? Because at the time of birth, human is blank paper, simple blank paper. Then after that, experience from environment taken by that person, taken by that child, and then grow. छोटेपन से बड़े होते होते वो क्या क्या सीख जाता है? बहुत सारी बातें सीख जाता है. नंबर ऑफ यू कैन नॉट काउंट. वो तो ये भी सीख जाता है कि ये सुलिया सर ने आवाज़ दिया क्या. हाँ, ये सुलिया सर का आवाज़ है. ओके, कंप्यूटर भी नहीं समझ पाता. ठीक है, अभी तो वॉइस रिकग्निशन निकल गया है, वो बात अलग है. पर Human have best mind. इतना best mind है कि उसके mind में क्या क्या भरा है, कितना कितना भरा है, आप बोल नहीं सकते. Human mind is equal to 100 super computer. Research बोलता है कि 100 super computer के बराबर आपका human mind है. कितना capacity है. Okay, so नॉलेज क्रिएट कैसे होता है? फैक्ट और फिगर्स लेके जो न्यू आइडिया डेवलप होता है उससे नॉलेज क्रिएट होता है. सो नॉलेज क्रिएशन, इट इज़ द एडिशन ऑफ इमोशंस. नॉलेज क्रिएशन, इट इज़ द एडिशंस ऑफ इंफॉर्मेशन, एंड इट इज़ एडजस्टमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन, समथिंग न्यू. सो डेवलपिंग from the old information, new one. It is knowledge creation.
So all addition, it means creation of new idea, exchanging new thing in two mind, it develop the knowledge. Thinking in your mind is develop the knowledge. जैसे मेरे पास में इन्फॉर्मेशन है कि एक व्हील है, एक चक्का है मेरे पास, व्हील है व्हील, ओके, और मेरे पास में एक रॉड है, वो एक व्हील और एक रॉड, तो वो व्हील और रॉड का मिला के मैं ऐसे कुछ प्रोडक्ट बनाऊंगा कि जो यूज़फुल हो. दो व्हील एक रॉड क्या बन जाएगा, ओके, वो रॉड अगर वो व्हील में फंसा दिया तो क्या बन जाएगा, ओके, खेलने वाली गाड़ी बन जाएगी, ओके, चार व्हील और दो रॉड बना दिए तो क्या बन जाएगा, फोर व्हीलर बन जाएगा, है ना. फोर व्हीलर बनाना कितना सिंपल है, ओके, एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ, ठीक है. तो इस तरह से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके नॉलेज क्रिएट होता है. बहुत सारा नॉलेज इन्फॉर्मेशन के बेस पे चलता है. आपका डिसीजन मेकिंग का प्रोसेस एमबीए का ये पूरा नॉलेज के बेस पे चलता है. आप मार्केट का एनालिसिस करते हो, क्वेश्चन करते हो, तो डिस्कस कैसे होता है, एनालिसिस के बेस पे. माय स्टूडेंट, एनालिसिस, ओनली एनालिसिस, ठीक है. तो ये बात आपको ध्यान में रखना है. उसके बाद ये देखिए, वर्चुअल ऑर्गेनाइजेशन किसको बोला जाता है. द ऑर्गेनाइजेशन इज अ टेम्पररी और परमानेंट कलेक्शन ऑफ जियोग्राफिकली डिस्पर्स इंडिविजुअल ग्रुप ऑर्गेनाइजेशन यूनिट्स और एंटायर ऑर्गेनाइजेशन दैट डिपेंड ऑन द इलेक्ट्रॉनिक लिंकिंग इन ऑर्डर टू कंप्लीट द प्रोडक्शन प्रोसेस और एनी प्रोसेस. प्रोडक्शन नहीं, यहाँ पे मैं ये भी लिख देता हूँ, प्रोडक्शन के साथ में एनी प्रोसेस. अमेजन कैसे है फिर, अमेजन सबको पता है, अमेजन इज वर्चुअल ऑर्गेनाइजेशन. बहुत सारी यूनिवर्सिटी अभी तो वर्चुअल हो रही है. वर्चुअल का मतलब ये कि द ऑर्गेनाइजेशन विच इज कनेक्टेड विद द हेल्प ऑफ इंटरनेट, विद द हेल्प ऑफ वेबसाइट. मोस्ट ऑफ द पर्सन ज्वाइंट विद द ऑर्गेनाइजेशन एंड डूइंग वर्क, ओके. हम लोग अभी क्या कर रहे हैं, वर्चुअल काम कर रहे हैं. हम आपको जो लेक्चर दे रहे हैं ये क्या है, ये वर्चुअल है. हम आपको जो बता रहे हैं ये वर्चुअल है. आप इसको घर बैठ के पढ़ रहे हैं, ये वर्चुअल है, ओके. वर्चुअल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, लेकिन ये वर्चुअल प्रोसेस है. तो वर्चुअल प्रोसेस कैसे होता है, इंटरनेट से ज्वाइन करके, इंटरनेट का यूज करके. तो आप अभी घर बैठ के वर्चुअल सर्विस का फायदा ले रहे, ठीक है. वर्चुअल ऑर्गेनाइजेशन बहुत सारी होती है जो वेबसाइट से जुड़ी होती है और लोग घर घर रह के काम करते हैं, वर्क फ्रॉम होम भी बोलते हैं, ओके. तो वर्चुअल ऑर्गेनाइजेशन, इनका अपना एक टीम एजेंडाज होता है, इनका अपना टीम मेंबर इक्वालिटी होता है, वर्चुअल टीम्स होता है, दैट टीम्स ज्वाइन ईच अदर विद द हेल्प ऑफ इंटरनेट. सो टीम ऑर्गेनाइजेशन इज देयर, मोटिवेशन इज देयर, देन टास्क इज देयर एंड गोल इज देयर. सो वर्चुअल टीम इज वर्किंग फॉर द ग्रोथ ऑफ वर्चुअल ऑर्गेनाइजेशन. कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ वर्चुअल ऑर्गेनाइजेशन आर कंसॉलिडेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन ग्रुप और इंडिविजुअल. सो कम्युनिकेशन इज एक्सटर्नल, फ्रॉम फोन कॉल, फ्रॉम एनी अदर कम्युनिकेशन लाइक ए वीडियो कॉल, ओके. सो कम्युनिकेशन इज एक्सटर्नल. सेल्फ सफिशियंट यूनिटी, अपने आप एक सेल्फ सफिशियंट होते हैं. जियोग्राफिकली डिस्ट्रीब्यूटेड, जियोग्राफिकली इनका पोजीशन अलग अलग हो सकता है, लेकिन ये कनेक्ट होते हैं इंटरनेट से और काम करते हैं एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए. कम्युनिकेट थ्रू आईसीटी, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के थ्रू कम्युनिकेशन करते हैं. नो डिपेंडेंस ऑन टाइम और स्पेस, इनके लिए टाइम और स्पेस का कोई मायना नहीं रहता है, ये कभी भी काम करते हैं.
कभी भी काम करते इन द सेंस फ्लेक्सिबल टाइम एंड ऑल हैविंग ए कॉमन गोल एंड शॉर्ट टाइम आर परमानेंट यूनिट. ओके सो दिस इज द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ वर्चुअल ऑर्गेनाइजेशन. सो इट इज़ अबाउट द नॉलेज क्रिएशन, नॉलेज मैनेजमेंट एंड वर्चुअल ऑर्गेनाइजेशन. इन नेक्स्ट लेक्चर वील डिस्कस अबाउट द लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन. सो थैंक यू वेरी मच. इफ़ यू लाइक दिस वीडियो यू कैन लाइक, यू कैन सब्सक्राइब माई चैनल फॉर लर्निंग ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट इन डिटेल. आई विल अपलोड लेक्चर एवरी डे फॉर यू स्टूडेंट एंड कमेंट एंड आस्क क्वेश्चन. थैंक यू वेरी मच.